कल्पना कीजिए कि आप एक ऐसे कमरे में हैं जो पानी से जल्दी भर रहा है, कोई खिड़कियां दरवाजे नहीं है, आप कैसे निकलेंगे? बताओ। हम कल्पना किए, हाँ तो रियल में थोड़ा ना है। हाँ कल्पना में निकल जाएंगे। कल्पना से निकल जाओगे, सही जवाब है। चांद और गालिब का सही है, चांद और गालिब का सही है, नहीं सही है। मेरे पास तुम्हारा सारा ज्ञान है, लेकिन मैं इतना छोटा हूँ, आप मुझे अपनी मुट्ठी में पकड़ सकते हैं, मैं क्या हूँ? ब्रेन ब्रेन हाँ ब्रेन। तुम बताओ। कलम। कलम तुम बताओ। वही कलम। कलम तुम बताओ। किताब। किताब तुम बताओ। ज्ञान। ज्ञान। क्वेश्चन सुन लिए ना? तुम क्या बताए थे? कलम। कलम तुम क्या बताए थे? कलम। कलम तुम क्या बताए थे? किताब। तुम क्या बताए थे? ब्रेन। ब्रेन यानी दिमाग। तुम क्या बताए थे? ज्ञान। दिमाग सही जवाब है। ये वाला लेंगे। चलो।